क्या करें, चारा मिल नहीं रहा पाकिस्तान दे विच तो हुण ये आलू ही आखिर कुछ तो पाना है ना जानवरां नूं। आखिर कुछ तो खाएंगे। यहाँ पे कुछ नहीं मिल रहा, देख सकते हैं। कोका, देसी क्रॉस, वलैती सब रले मिले। ये आलू खा रहे हैं, चिट्टे आलू। ये देखें, ये गर्म तबीयत का बच्चा है। कहाँ है? तो कैसा है, हमें मारेगा? ये तो ये आराम कर रहे हैं सब खा पी के। वही ए बड़ा मेरे वाला घूर घूर देख रहा है, लगता रजिया खड़ा। वो देख क्या कर रही है अपनी। ये आलू खा रहे हैं। आलू एंजॉय।